कफ हमें कब इग्नोर नहीं करना चाहिए। कफ यूजुअली ड्यूरेशन जब 2 हफ्ते से ज़्यादा है या उसमें ब्लड आ रहा है या उसका कलर येलो ग्रीन है, हमें इसे इग्नोर नहीं करना चाहिए। और साथ के जब साइंस और सिम्टम्स ये है, जैसे कफ के साथ साथ फीवर है, वेट लॉस है या वीजिंग हो रही है, तो हमें कफ को इवैल्यूएट करना है। कफ सिर्फ कफ सिरप से ठीक नहीं होता है, उसे अंदर की बीमारी को भी डिटेक्ट करना ज़रूरी है। थैंक यू।